بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد وصلى الله على النبي الكريم واله وصحبه اجمعين قال ومن اوصى لرجل بألف درهم وله مال عين ودين فان خرج الالف من ثلث العين دفع الى الموصى له لانه أمكن إيفاء كل ذي حق حقه من غير بخس فيصار إليه وإن لم يخرج دفع إليه ثلث العين وكلما خرج شيء من الدين أخذ ثلثه حتى يستوفى الألف. عزیزان گرامی, اس عبارت سے جو مسئلہ ہے اس کی صورت یہ ہے کہ مثلا زید نے وصیت کی کہ میرے مال میں سے 1000 روپیے بکر کو دیے جائے, تو یہ وصیت درست ہے. لیکن حال یہ ہے کہ وصیت کرنے والا جو موسی ہے زید, اس نے کچھ مال تو نقد چھوڑا ہے اور کچھ مال وہ ہے جو لوگوں پر دوسروں پر قرض ہے. وَلَهُ مَالٌ عَيْنٌ وَدَيْنٌ, تو بکر کو جو 1000 روپے دیے جائیں گے یہ نقد میں سے دیے جائیں گے یا قرض میں سے دیے جائیں گے؟ تو جواب دیا کہ اگر نقد مال اتنا ہو کہ جس کا ثلث 1000 ہوتا ہو, جیسے اس کے پاس نقد مال 3000 ہے جس کا ایک ثلث 1000 روپیہ بنتا ہے, تو اس سے زیادہ مال 3000 یا اس سے زیادہ اگر موجود ہے تو بکر کو 1000 روپیے اس نقد مال سے دے دیے جائے گے. فَإِنْ خَرَجَ الْأَلْفُ مِنْ ثُلُثِ الْعَيْنِ, اسی کو کہا اگر عین مال سے نقد مال سے 1000 کا ثلث اگر نکلتا ہے, اتنا مال ہے, تو دفع الی الموصی لہ, وہ 1000 جو ثلث ہے وصیت کا وہ موصی لہ کو دیا جائے گا. لِأَنَّهُ أَمْكَنَ إِيفَاءُ كُلِّ ذِي حَقٍّ حقه من غير بخس, اس لیے کہ ہر حق والے کو اس کا حق دینا ممکن ہے بغیر کسی کمی کے. ایک حق والا تو موسیٰ لہو ہے اور دوسرے حق والے اس کے ورثہ ہے, اور اگر نقد و مال اتنا نہیں ہے وَإِلَّمْ يَخْرُجْ, بلکہ کم ہے, مثلا 1000 روپیے ہی نقد چھوڑا ہے اور باقی مال لوگوں پر قرض ہے, تو بکر کو 1000 کا ثلث نقد میں سے دیا جائے گا اور باقی حصہ اس کو قرض میں سے ملے گا. دفع الیہ ثلث العین, اب جس کی صورت یہ بنے گی کہ جتنا قرض وصول ہوتا جائے اس کی تہائی بکر کو دے دی جائے, یہاں تک کہ اس کا پورا حق پورا ہو جائے, یعنی 1000 روپے اس کے مکمل ہو جائے. اسی کو کہا وَكُلَّمَا خَرَجَ شَيْءٌ مِنَ الدَّيْنِ أَخَذَ ثُلُثَهُ, جتنا بھی دین ملتا جائے گا موسی اس کا ثلث لے گا, موسیٰ لہو اس کا ثلث لے گا, حتی یستوفی الالف, یہاں تک کہ موسیٰ لہو کا الف پورا ہو جائے, یعنی 1000 پورا ہو جائے. اب دلیل پیش کر رہے ہیں لِأَنَّ الْمُوسَى لَهُ شَرِيكُ الْوَارِثِ, یہ جو طریقہ اختیار کیا گیا اس کی وجہ یہی ہے کہ موسیٰ لہو اور ورثہ ترکے میں دونوں شریک ہیں, اس کے باوجود اگر نقد و مال فقط موسیٰ لہو کو دے دیا جائے تو ورثہ کے حق میں کمی کرنا لازم آئے گا, اور کبھی اس لیے لازم آئے گی کہ موسیٰ لہو کو نقد و مال مل گیا اور ورثہ کو وہ مال ملا جو لوگوں پر قرض ہے, حالانکہ نقد و مال قرض و مال سے عمدہ اور افضل ہوتا ہے, کیونکہ قرض فی الحال مال نہیں ہے, وہ تو اصول یابی کے بعد مال ہوگا. تو موسیٰ لہو اور ورثہ کے درمیان اعتدال اسی صورت میں برقرار رہے گا جو صورت اوپر بیان کی گئی ہے. دلیل دیکھیے لِأَنَّ الْمُوسَى لَهُ شَرِيكُ الْوَارِثِ, اس لیے کہ موسیٰ لہو وارث کا شریک ترکے میں, وہ فی تخصیص ہی بلائن, اور موسیٰ لہو کو نقد و مال کے ساتھ خاص کرنے میں بخصن فی حق الورثہ, ورثہ کے حق میں کمی کرنا لازم آئے گا. لِأَنَّ لِلْعَيْنِ فَضْلًا عَلَى الدَّيْنِ, اس لیے کہ نقد و مال کو قرض پر ایک طرح کی فوقیت فضیلت حاصل ہے. وَلِأَنَّ الدَّيْنَ لَيْسَ بِمَالٍ فِي مُطْلَقِ الْحَالِ, اور فی الحال جو ہے دین اور قرض و مال نہیں ہے, وَإِنَّمَا يَسِيرُ مَالًا عِنْدَ الِاسْتِفَاءِ, عِنْدَ الِاسْتِفَاءِ, وہ تو اصول
होने के बाद माल होता है, फ़ैनमा यअतदिलुन नज़र बिमा ज़करनाहु, तो एतदाल और वरासा और मूसा लहू के दरमियान जो है बराबरी उसी सूरत में है जो हम जिक्र कर चुके हैं। आगे देखिए दूसरा मसला, वमन औसा लिज़ैदिन व अमरिन बिसुलुसी मालिही, बकर ने मिसाल के तौर पर जैद और अम्र दोनों के लिए तिहाई माल की वसीयत की, फैज़ा अम्रुन मैयतुन, जबकि मामला ये है कि अम्र जिंदा ही नहीं है बल्कि वो वसीयत करने से पहले ही मर चुका है, तो अब ये पूरा के पूरा जो सुलुस है जिसकी वसीयत किया है बकर ने वो जैद को मिल जाएगा, फसुलुस कुल्लुहु लिज़ैदिन, क्योंकि मैयत वसीयत का अहल नहीं है, तो अम्र तो मरा हुआ है और जैद चूँकि ज़िंदा है वसीयत का अहल है, तो अब अम्र जो है अदम अहलियत की वजह से इस सुलुस को लेने में जैद का मुज़ाहिम और मुकाबिल नहीं होगा, इसलिए पूरा माल सुलुस जो है जैद को मिलेगा, लियन अलमय्यित लैसा बिअहलिन लिलवसीयति फला युज़ाहिमुल हय्य, लिहाजा मय्यित जो है वसीयत का अहल नहीं है तो वह जिंदे के मुकाबिल और मुज़ाहिम नहीं बनेगा, अल्लज़ी हुआ मिन अहलिया, जो के वसीयत का अहल है यानी जिंदा जो के वसीयत का अहल है, कमा इज़ा औसा लिज़ैदिन वजीदारी, ये मसला बिल्कुल ऐसा हो गया जैसे कि बकर ने जैद और दीवार के लिए वसीयत किया, तो दीवार चूँकि अहल नहीं है तो सुलुस माल पूरा के पूरा जैद को मिल जाएगा। वान अबी यूसुफ़ रहिमहुल्लाह अन्नहु इज़ा लम यअलम बिमौतिही, इमाम अबू यूसुफ़ रहमतुल्लाह अलैह इस मसले के सिलसिले में ये कहते हैं कि अगर मूसी को मालूम है कि अम्र जिंदा है, उसे मालूम है कि वो ज़िंदा है, इज़ा लम यअलम बिमौतिही यानी जब उसे पता नहीं है कि वो मरा हुआ है, यानी ये जानता है कि वो ज़िंदा है जबकि वो मर चुका है, तो ऐसी सूरत में अब मूसी चूँकि अपने गुमान में जैद को सिर्फ सुलुस का निसफ दे रहा है क्योंकि उसके गुमान के मुताबिक तो अम्र जिंदा है गोया सुलुस उसको मिलना चाहिए, तो इस सूरत में जैद को निसफ सुलुस मिलेगा, लियनल वसीयत इंदहु सहीहतुन लियम्र, इसलिए कि वसीयत मूसी के नज़दीक तो अम्र के लिए सही है क्योंकि वो उसे ज़िंदा समझ रहा है, फलम यरज़ा लिल्हय्य इल्ला निसफ सुलुस, लिहाजा मूसी जिंदा के लिए निसफ सुलुस ही का पर राज़ी है, बेखिलाफ़ मा इज़ा आलिम बिमौती, हाँ जब मूसी को पूरे तरीके से यकीन है कि वो अम्र मर चुका है फिर भी वसीयत कर रहा है दोनों के लिए सुलुस की, तो गोया कि वो जैद को यानी एक मूसा लहू को पूरा सुलुस देने पर राज़ी है, लियन अलवसीयत लिल्मय्यित लगवन फकान राज़ियन बिकुल सुलुस लिल्हय्य, जिंदा के लिए पूरे सुलुस को देने पर वो राज़ी है, तो इस सूरत में जबकि उसको इल्म है दूसरे की मौत का तब तो एक मुरा तब तो जो जिंदा है उसको पूरा सुलुस मिल जाएगा। उसके बाद फरमाया वइन काला सुलुस माली बैन ज़ैदिन व अमरिन, मूसी इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करें कि मेरे माल का सुलुस जैद और अम्रों के लिए वसीयत है, तो उसका हुक्म तो मस्कूर हो चुका है मेरे माल का सुलुस, लेकिन अगर कहे लफ्ज़ बैना का इस्तेमाल करें, यूँ कहे कि मेरे माल का तिहाई जैद और अम्रों के दरमियान है दरमियान, तो और उसमें जैद जिंदा नहीं है फ़कत अम्रो ज़िंदा है, तो अब अम्रों के लिए सुलुस का निसफ होगा पूरा सुलुस नहीं होगा, इसलिए कि लफ्ज़ बैन जो इस्तेमाल किया है उसका तकाजा ये है कि मूसी इन दोनों में से हर एक को सुलुस का निसफ देना चाहता है, पूरा सुलुस एक को नहीं देना चाहता, तो माकबल वाले मसले में जो बात कही गई है कि अगर उसके ज़िंदा होते हुए फिर भी वो सुलुस की अगर वसीयत करता है दोनों के लिए, उसके गुमान के मुताबिक अगर वो ज़िंदा है और फिर सुलुस की वसीयत करता है तो निसफ़ निसफ़ मिलेगा, ऐसे ही यहाँ पर भी जो है लफ्ज़ बैना का तकाजा ये है कि दोनों के दरमियान सुलुस निसफ़ निसफ़ बांटा जाए। उसकी ताईद में दो जुज़िए पेश फरमाए, वो ये एक तो जुज़िया ये पेश किया है कि अगर मेरा तिहाई माल जैद के दरमियान है और कुछ नहीं कहा तो जैद को पूरा सुलुस नहीं दिया जा सकता बल्कि सुलुस का निसफ़ मिलेगा, मेरा तिहाई माल जैद के लिए और कुछ नहीं कहा तो जैद के लिए तिहाई माल होगा, और अगर मुसी ने यूँ कहा कि मेरा तिहाई माल जैद के दरमियान है और आगे कुछ नहीं कहा तो जैद को पूरा सुलुस नहीं दिया जाएगा बल्कि सुलुस का निसफ मिलेगा, तो इसका तकाजा ये कि लफ्ज़ बैना का नतीजा यही होगा कि निसफ सुलुस का निसफ मिले पूरा सुलुस ना मिले। फरमाया वइन काला सुलुस माली
बैन जैदिन व अमरिन व जैदिन मैतुन कान लि अमरिन निस्फ सुलुसी, तो अमरों के लिए निस्फ सुलुस होगा। लियन कज़ियत हाज़ा लफ्ज़ी, इसलिए कि लफ्ज़ बैना का जो मामला है अंजाम है, यकून अली कुल्ली वाहिद मिनहुमा निस्फ सुलुस, दोनों में से हर एक के लिए सुलुस का निस्फ मिलेगा। अभी खिलाफ ही माता कदम, बरखिलाफ ऊपर वाली सूरत के जिसमें लफ्ज बैन नहीं है। अल्लाह तआला अन्ना मन काला, ये जुजिया पेश कर रहे हैं ताईद में, क्या तुम नहीं देखते हो कि अगर उसने इस तरह कहा सुलुस माली ली जैदिन व सकत, मेरा सुलुस माल जैद का है और खामोश रखा न लो कुल्लु सुलुस, पूरा सुलुस मिलेगा जैद को। वलो काला, और कहा सुलुस माली बई न फलानिन, मेरा सुलुस माल मेरे तिहाई माल का सुलुस फलां के दरमियान, वसकत लम यस्तही का सुलुस, वो पूरे सुलुस का मालिक नहीं होगा। काला व मनौसा भी सुलूस माली ही वला माल लहू वक्त सब मालन इस्तहक्कल मूसा लहू सुलूसु मा यमलिकु इंदल मौती लियनल वसीयत अक्दु इस्तखलाफिन मुदाफिन इला मा बादल मौती वयस्बुतु हुक्मुहु बादहु। एक दूसरा नौयत का मसला पेश किया कि जैद ने वसीयत की कि मेरे माल का सुलूस बकर को देना, भी सुलूस माली ही, जबकि वसीयत करने वाले जैद के पास माल ही नहीं है, लेकिन उसने वसीयत करने के बाद कमाया, मेहनत किया, अब जब उसकी मौत वाकई हो रही है तो माल छोड़कर जा रहा है, तो अब मौत के वक्त जितने माल का ये जैद मूसी मालिक है उस माल का सुलुस मूसा लहू को दिया जाएगा, यानी बकर को दिया जाएगा। हासिल बात का ये हुआ कि वसीयत के अंदर बवक्ते वसीयत माल का मौजूद होना शर्त नहीं है, हाँ मौत के वक्त तो माल का वजूद ज़रूरी है, लिहाजा यहाँ वसीयत के वक्त तो माल नहीं है लेकिन बाद में कमाया और मौत के वक्त तो माल मौजूद है, तो उस माल का तिहाई मूसा लहू को मिलेगा। दलील ये पेश फरमाई कि वसीयत का असल में हुक्म मूसी की मौत के बाद ही साबित होता है, तो उस वक्त तो मिल्कियत देखी जाएगी, क्योंकि वसीयत का की हकीकत यही है कि गोया मूसी यूँ कहता है कि तुम मेरे मरने के बाद मेरे माल के सुलुस में मेरे जानशीन और कायम मकाम। इसी तरह अगर बवक्ते वसीयत जैद के पास माल मौजूद हो लेकिन वो माल बाद में हलाक हो गया वसीयत के बाद, फिर जैद ने मौत से पहले पहले कमा लिया, तो बवक्ते मौत माल चूँकि मौजूद है इसलिए उस माल के सुलुस में वसीयत जारी होगी। लियनल वसीयत अक्दो इस्तखलाफिन, लेकिन वसीयत खलीफा बनाने का अक्द है जो कि मुजाफ़ है बादल मौत वयस्बुतु हुक्मुहु बादहु, और उसका हुक्म भी मौत के बाद ही साबित होता है। फयुश्तरतु वुजूदुल माली इंदल मौत, लिहाजा वसीयत के सही होने के लिए मौत के वक्त माल का वजूद शर्त तो करार दिया गया, ला कबलहु मौत से पहले नहीं। व कज़ालिका इज़ा काना लहु मालुन फहलक, इसी तरह अगर यानी वो सुलुस का मुस्तहिक बन जाएगा जब उसके पास माल था वसीयत के वक्त, फिर हलाक हो गया, सुम्मा इक्तसब मालन, फिर उसने माल कमाया, लिमा बैन्ना, वही दलील है जो हम बयान कर चुके हैं। वला ओसा लहू बिसुलुसी गनमी फहलक अलगनम कबल मौती अवलम यकुन लहू गनमुन फिल असली फल वसीयत बातिलत। अब एक दूसरी जिनसों की वसीयत है कि अगर बवक्ते वसीयत माल तो नहीं और बाद में माल कमा लिया, जो मूसी की मौत के वक्त मौजूद है तो उसमें सुलुस के अंदर वसीयत नाफिज हो जाएगी, और माल एक जिन से है जिसकी अनवा मुतादिद है, मसलन कपड़े हैं, भैंस है, दराही में गनम है वगैरह, तो गनम में भी जिन से माल की एक नौ है, तो गनम भी चूँकि जिन से माल की एक नौ है, अब अगर मूसी ने वसीयत गनम की वसीयत की और बवक्ते वसीयत गनम मौजूद नहीं है, वलऊ औसा लहू बिसुलुसी गनमी फालक अल गनमु कबल मौती, अगर मूसी ने गनम की वसीयत की और बवक्ते वसीयत गनम मौजूद नहीं है, अलबत्ता बवक्ते मौत गनम मौजूद है तो वसीयत नाफिज होंगी क्योंकि माल की सूरत में यह हुक्म था, तो बकरियों की सूरत में भी यही हुक्म होगा कि वसीयत के वक्त तो माल का मौजूद होना ज़रूरी है लेकिन मौत के वक्त तो माल मौजूद है, ऐसी वसीयत के वक्त तो गनम और बकरियां मौजूद नहीं है लेकिन मौत के वक्त तो मौजूद है जो माल की एक नौ है, तो इसलिए वसीयत सुलुस में नाफिज होंगी। लेकिन अगर मूसी के पास बवक्ते वसीयत बकरियां है लेकिन बाद वसीयत सब बकरियां हलाक हो गई या सिरे से बकरियां है ही नहीं, तो ये वसीयत बातिल होंगी क्योंकि बवक्ते मौत
मूसा बिही है ही नहीं। हालांकि जवाज वसीयत के लिए ज़रूरी है कि मौत के वक्त मूसा बिही यानी जिसकी वसीयत की जा रही है वो मौजूद है हो। इस सूरत में दूसरी वजह यह भी है कि जब वसीयत का ताल्लुक आयन के साथ होता है और मौत के वक्त आयन मकसूद हो जाए तो वसीयत बातिल हो जाती है। यहाँ वसीयत का ताल्लुक आयन के साथ है यानी बकरियों के साथ। देखिए अवलम यकुल्लहु गनमुन फिल असली फल वसीयतो बातिलतुन लिमा ज़कर अन्नहु ईजाबुन बादल मौत, इसलिए कि वसीयत नाम है मौत के बाद वाजिब करने का। फयुतबरु क़यामुहु हीन इज़्न, लिहाजा मौत के वक्त मूसा बिही का मौजूद होने का एतबार किया जाएगा। वादी वसीयतु ताअल्लक़त बिलैन, और इस वसीयत का ताल्लुक चूँकि आयन से है फ़तबतुलु बिफवाति, आयन के बातिल होने से वसीयत बातिल हो जाएगी मौत के वक्त। वइल्लम यकुल्लहु गनमुन, अब अगर मूसी के पास बकरियाँ तो नहीं है, फस्तफादहु फिर उसने बकरियां हासिल की, अगर उसके पास वसीयत के वक्त तो बकरियां मौजूद नहीं है लेकिन उसने बाद में हासिल की, सुम्मा माता फिर वो मर गया, तो फसही हो अन्नल वसीयत तसी हो, सही बात और सही कौल ये कि ये वसीयत दुरुस्त होगी। मूसी ने बकरियों की वसीयत की लेकिन उसके पास बकरियां मौजूद नहीं है, फिर उसने हासिल किया बकरियों को और मर गया, तो ये सही है कि वसीयत सही, इसलिए कि अगर वसीयत लफ्ज़ माल से होती तो सही होती। ऐसी जब के वसीयत माल की एक नौ यानी बकरियों के नाम के साथ है इसलिए ये भी दुरुस्त होगी, इसलिए कि मौत से पहले मूसा बी का मौत से पहले मूसा बी का वजूद ज़रूरी है और मौत के वक्त मूसा बी का मौजूद होना उसका एतबार है, तो मौत के वक्त चूँकि मौजूद है तो वसीयत सही होगी। लिअन्ना लौ कानत बिलफ़्ज़िल माली तसीहु फ़क़ज़ा इज़ा कानत बिइस्मि नौई, यही बात ऊपर समझाई गई कि बवक्ते मौत मूसा भी मौजूद होना चाहिए, तो माल की सूरत में जब ये दुरुस्त है तो माल की एक नौ जो बकरियाँ हैं उस वक्त उस सूरत में भी ये बात दुरुस्त है। वहाज अली अन्ना वजूद हो कबल मौत फ़ज़लुन, इसलिए कि मौत से पहले माल का वजूद एक ज़्यादा है मौत से पहले मूसा भी का वजूद एक ज़ायद चीज़ है। वलमोतबर क़याम हो इन दल मौत, मौत के वक्त तो माल का मौजूद होना ज़रूरी है उसका एतबार। वलो काल लहु शातुन मिन माली वलैस लहु गनमुन युता कीमत शातिन लिअन्नहु युता कीमत शातिन लिअन्नहु या युती कीमत शातिन लिअन्नहु लम्मा अदाफहु इलल माल अलिमना अन्न मुरादहु अल वसीयत बि मालियत शात इज मालियत हुवा तूजदु फी मुतलकिल माल। आगे जो मसला बयान किया गया वही है कि अगर मूसी के पास बकरियां तो ना हो लेकिन उसने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि मेरे माल में से एक बकरी फुला की है, तो उसका मकसद ये है कि मेरे माल में से इतना माल उसको दिया जाए जो एक बकरी की मालियत हो, और बकरी की मालियत का अंदाज़ा हर हाल में हो सकता है, लिहाजा मूसा लहू को बकरी की कीमत दे दी जाएगी। लफ्ज़ शात की इजाफत माली की तरफ, मेरे माल में से एक बकरी, तो माली की तरफ जब शात की इजाफत, ये उसी की निशानदेही कर रहा है कि मूसी का यहाँ मकसूद एक बकरी देना नहीं है बकरे बल्कि बकरी की माल की वसीयत करना है, लिहाजा एक बकरी की मालियत वसीयत में उसको दी जाएगी। लेन उलमा अदाफ़ो इलल माल अलिमना अन्ना मुरादहु बिल अल वसीयतु बि मालियति शात इज मालियतु वतूजदु फी मुतलकिल माल, इसलिए कि मूसी की मालियत मुतलक माल में मौजूद है। वलव औसा बिशातिन वलम युदिफ़ु इला माली, दूसरी सूरत मसले की कि अगर मूसी ने यूँ कहा कि बकर के लिए एक बकरी की वसीयत है और ये नहीं कहा मेरे माल में से, इजाफत अपने माल की तरफ नहीं किया, वाला गना मनाऊ और उसके पास बकरियाँ भी नहीं है, तो वसीयत सही है या नहीं है, इस सिलसिले में दो कौल हैं। पहला कौल ये कि वसीयत सही नहीं ला यासी लियनल मुसहिहा युदाफतुहु इलल माल, इसलिए कि इस वसीयत को सही करने वाली चीज़ ये थी कि उसकी इजाफत माल की तरफ की जाती, उसी वक्त वसीयत उसी वक्त तो सही होती जबकि माल की तरफ उसकी इजाफत कर दी जाती, वरना जब माल की तरफ शात की इजाफत ना की जाए तो वहाँ ऐन बकरी मलहूज़ होती है,
उसकी मालियत मकसूद नहीं होती। और ऐन बकरी बताने के लिए बकरियों का मौजूद होना ज़रूरी है, जबकि बकरियां उसके पास मौजूद नहीं है। इस एतबार से जब उसने माल की तरफ इजाफत नहीं किया तो अब यह वसीयत सही नहीं होगी। दूसरा कौल ये कि यह वसीयत सही है जब उसने अपने कलाम में लफ्ज़ शात जिक्र किया है, हालांकि उसकी मिल्कियत में शात और बकरी नहीं है। तो यही इस बात की दलील है कि मौसी की मुराद मालियत है, ऐन बकरी नहीं देना है। लिहाजा वही ऊपर वाले मसले की तरह एक बकरी की कीमत बतौर वसीयत के उसको दे दी जाएगी। किल ला यसीउल यनल मुसहिह इदाफतुहु इलल माल वबिदुनिया तुअतबर सूरतुश शात, इजाफत जब माल की तरफ ना हो तो एतबार सूरत शात का यानी ऐन बकरी का किया जाता है। वह माना है और उसके माना का वकील तसी हो लियनजा शात वलई सफ़ी मिल की शात। दूसरा कौल ये कि वसीयत सही होंगी इसलिए कि जब उसने लफ्ज़ शात का जिक्र किया है और उसकी मिल्कियत में शात और बकरी नहीं है, तो इससे मालूम हुआ कि अन्ना मुराद हो अलमालियतु, कि मूसी की मुराद माल देना है, इसलिए एक बकरी की मालियत उसको वसीयत में दी जाएगी। वलो कल शातुन मिन गनमी वला गनम अलहु फल वसीयत बातिल। अगर मूसी ने बवक्त वसीयत ये अल्फाज इस्तेमाल की कि फलां के लिए मेरी बकरियों में से एक बकरी है, हालांकि मूसी के पास बकरियां नहीं है, तो अब वसीयत बातिल हो जाएगी, क्योंकि मूसी ने लफ्ज़ शात की इजाफत गनम की जानिब करके ये वाजे कर दिया कि मेरी मुराद मालियत नहीं बल्कि ऐन बकरी है, क्योंकि उसने शात को गनम का एक जुज़ करार देते हुए कहा है शातुन मिन गनम। तो यह शय मादूम के लिए वसीयत हुई जो बवक्त वसीयत और बवक्त मौक दोनों सूरतों में मादूम है, लिहाजा वसीयत ये बातिल हो जाएगी। फल वसीयत बातिल मुरादी, जब उसने गनम की तरफ इजाफत किया तो हमारी हम समझ गए, हमने जान लिया कि उसकी मुराद ऐन बकरी है। हैसु जअलहा जुज़अन मिनल गनम, इसलिए कि शात को उसने गनम का जुज़ करार दिया। बिखिलाफ़ी मा इज़ा अज़ाफ़ा इलल माल, बरख़िलाफ़ उस सूरत के जबकि लफ्ज़ शात को की इजाफत व माल की तरफ करे तो वहाँ माल मकसूद होता है। व अला हाज़ा युखर्रजु कसीरु मिनल मसाइल, अगर माल की तरफ शात की इजाफत की जाती तो वहाँ मालियत मकसूद होती है। इस उसूल पर मुसन्निफ़ फरमाते हैं कि यह ऐसा जनरल पॉइंट है या जुज़ है जिस पर बहुत से मसाइल मुतफर्रे होते हैं, इनमें से कुछ हवाशी और शुरू में जिक्र कर दिए गए हैं। आगे फरमाया वमन औसा बिसुलुसि मालिही लिउम्महाति औलादी वहुन्न सलासुन वलिल्फुक़राई वल्मसाकीन फलहुन्न सलासतु असुमिन मिन खमसति असुमिन। ये एक मसले की नौयत यहाँ बदल गई है कि एक शख्स की तीन उम्मे वलद है, अब वो इन अल्फाज में वसीयत करता है कि मेरे माल का सुलुस मेरी उम्महात औलाद को और मसाकीन और फ़ुकरा को दे दिया जाए, तो अब सुलुस की तकसीम किस तरह होगी, उसमें शेखैन और इमाम मोहम्मद का इख्तिलाफ़ है। जामे सगीर के अलावा दीगर कुतुब में इमाम मोहम्मद ने फरमाया कि सुलुस को सात हिस्सों पर तकसीम किया जाएगा, उनमें से तीन उम्महाते औलाद के लिए, यानी हर एक का एक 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 हर एक का एक, और चार मसाकीन और फ़ुकरा के लिए होंगे, यानी हर फरीक को दो दो। हजरत शेखैन फरमाते कि सुलुस को पाँच से यहाँ पर तकसीम किया जाएगा, उनमें से तीन उम्महाते औलाद के लिए और दो मसाकीन और फ़ुकरा के लिए, यानी हर फरीक को एक मिलेगा। आगे हर एक की दलील पेश की जा रही है, लेकिन इस तफसील का हासिल ये हुआ कि उम्मे वलद के लिए वसीयत जायज़ है। इस तफसील से ये मालूम हुआ कि उम्मे वलद के लिए वसीयत जायज़ है, अगरचे कयास का तकाजा ये था कि उम्मे वलद के लिए वसीयत जायज़ ना हो, लेकिन यहाँ पर कयास को छोड़कर इस्तेहसान पर अमल किया गया। और दूसरी बात यह भी मालूम हो गई कि फ़ुकरा और मसाकीन एक जिन्स नहीं है बल्कि दो जिन्स हैं, जिनकी तफसीर किताबुल ज़कात में मशकूर है। वमन औसा बिसुलुसि मालिही लिउम्महाति औलादी वहुन्न सलासुन वलिल्फुक़राई वल्मसाकीन फलहुन्न सलासतु असुमिन मिन खमसति असुमिन, उनके लिए पाँच हिस्सों में से तीन होंगे। क़ाला रहिमहुल्लाहु तआला वहाज़ा इंदा अबी हनीफ़ा व अबी यूसुफ़, ये शेखैन के नज़दीक है, यानी सुलुस को पाँच से यहाँ पर तकसीम किया जाएगा, उनमें से तीन उम्महात औलाद के लिए और दो मसाकीन और फ़ुकरा के लिए। वान मुहम्मदिन अन्नहु युक़समु अला सबअति असुमिन, इमाम मुहम्मद रहमतुल्लाहि अलैह के नज़दीक सात हिस्सों पर तकसीम किया जाएगा सुलुस को। लहुन्न सलासतुन वलिकुल्लि फरीकिन सामान,
उनमें से तीन उम्महात के लिए होंगे हर एक का एक एक, और चार हिस्से मसाकिन और फ़ुकरा के लिए हर एक के दो दो। वलिकुल्ली फरीकिन सहमान। व असलहु, इस इख्तलाफ की असल और बुनियाद, अन्नल वसीयत लिल उम्महात लिल औलाद जायज़तुन, के उम्महात औलाद के लिए वसीयत जायज़ है। वल फ़ुकरा वल मसाकिन जिंसान, ये भी मालूम हुआ कि फ़ुकरा और मसाकिन दो अलग अलग जिन्स हैं। व फसरना हाफि ज़कती, और उसकी तफसीर जो है किताब ज़कात में की जा चुकी है। आगे इन हजरात के दलायल हैं, इंशाअल्लाह हम उसे अपने अगले सबक में समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें समझ अता फरमाए। वमा तौफीकी इल्ला।